हेलो दोस्तों, कैसे आप लोग? कैसे आशा करता हूँ आप लोग बढ़िया होंगे। तो कैसे यहाँ पर तमिल देखिए समझता हूँ कि इस टॉपिक पर वीडियो होने वाला है। तो कैसे क्या आपके पास सैमसंग का गैलेक्सी A16 5G डिवाइस है जी? कैसे अगर आपके पास भी सैमसंग का A16 5G डिवाइस है, कमेंट कर रहे हैं कि हमारे डिवाइस में स्पीकर प्रॉब्लम आ रहा है, स्पीकर में साउंड कम आ रहा है, कैसे ठीक करें। तो कैसे यहाँ पर मैं स्पीकर की रेटिंग इस फोन को 100% फिक्स कराऊँ, उससे पहले मैं आपसे एक ही बात बोलना चाहूँगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक के दौरान यहाँ पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब कर लेना। हम ऐसे इन्फॉर्मेशन वीडियो की लेके आते रहते हैं। अगर आपका कोई सवाल है कमेंट कर सकते हो, मैं उस कमेंट का भी रिप्लाई देने की कोशिश करता हूँ। गाइस आपका सवाल आपका रीजन कुछ भी हो सकता है। जैसे किसी भाई का सवाल है कि भाई हमने मल को जब से अपडेट किया स्पीकर में साउंड कम हो चुका है, आ नहीं रहा है। किसी भाई का सवाल है हमारा स्पीकर में साउंड कम हो चुका है। किसी भाई का सवाल हो सकता है कि भाई हमने मल को हमारा मोबाइल पानी में कुछ का स्पीकर में पानी बच चुका है, कैसे निकालें। हमारे स्पीकर में धूल मिट्टी भर गई जिसकी वजह से साउंड कम हो गया, कैसे ठीक करें। कोई भी प्रॉब्लम हो स्पीकर के रिलेटेड, आपको इस वीडियो को एंड तक वॉच करना। वीडियो बहुत ज़्यादा छोटा होने वाला है। सबसे पहले आपको जाना सेटिंग में, सबसे नीचे आना है। एंड किसी भाई का सवाल था कि भाई हमने मेरे को जब से अपडेट किया स्पीकर प्रॉब्लम आ रही है। गाइस यहाँ पर अपडेट के बाद कोई भी प्रॉब्लम आ रही है स्पीकर में तो आपको नेक्स्ट अपडेट का वेट करना है। कभी कभी होता है क्या, सैमसंग के डिवाइस में अपडेट के साथ में बग आए थे, इसकी वजह से हमें काफ़ी सारे इशू देखने मिलते हैं। ठीक है, तो वो क्या करेंगे, नेक्स्ट अपडेट बग फिक्स अपडेट को रीच करेंगे, उसमें आपके बग फिक्स हो जाएंगे, आपका स्पीकर में साउंड आने लगेगा। नेक्स्ट अपडेट का आपको वेट करना है। एक सॉफ्टवेयर इशू होता है, सॉफ्टवेयर के साथ ही फिक्स हो जाता है। देन आपको आना ऊपर। अब किसी भाई का सवाल है स्पीकर में धूल मिट्टी डस्ट वगैरह भर गई है या साउंड नहीं आ रहा है। ठीक है, आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा एसेबिलिटी का, इस पर आपको क्लिक करना है। फिर आपको जाना है हेयरिंग वाले पे, हेयरिंग इनहेंसमेंट। जैसे कि अपने हेयरिंग इनहेंसमेंट पे आओगे आपको सबसे नीचे आना, एक ऑप्शन दिखाई देगा फोन स्पीकर का। ठीक है, आपको चेक करना लेफ्ट है कि राइट है। लेफ्ट या राइट किधर भी हो आपको बीच बीच में लगा देना है। प्रॉपर तरीके से आपके स्पीकर में साउंड आने लगेगा। ठीक है, अगर किसी भाई का सवाल है हमारा तो ऑलरेडी बीच बीच में यानी कि डिफॉल्ट पे लगा हुआ है, क्या करें फिर भी साउंड नहीं आ रहा है, तो आपको करना क्या है, एक बार लेफ्ट या राइट करने के बाद मतलब है आपको एक बार इसे हिला देना। ठीक है, प्रॉपर तरीके से साउंड कभी कभी रुक जाता है ऑटोमेटिक, वो आने लगेगा ऑटोमेटिकली। एक बार इसे हिलाने के बाद ये अपडेट हो जाएगा। देन आपको आना है बैक। जैसे कि यार बैक आओगे, आप किसी भाई का सवाल है स्पीकर में पानी भर चुका है, कैसे निकालें। स्पीकर में धूल मिट्टी भरी जिसकी साउंड कम आ रहा है, आपको गूगल पे जाना है, किसी भी गूगल पे चले जाना ब्राउजर पे एक पे, और यहाँ पे आपको सर्च करना क्लियर स्पीकर। जैसे कि आप लोग क्लियर स्पीकर सर्च करोगे आपके सामने एक वेबसाइट आएगी जिसका नाम है फिक्स माई स्पीकर, फर्स्ट नंबर पर ही। ठीक है, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, आपको ऊपर करना है और ये आपको बटन सा दिखाई दे रहा है, इस पर आपको क्लिक करना है। बट यहाँ पर एक चीज़ बता दूँ, ऐड वगैरह आ सकते हैं, देख सकते हो ऐड आ गया तो आपको ऐड को हटा देना है। ठीक है, तो ये वेबसाइट बिल्कुल फ्री है, आपको कोई पैसा या चार्ज नहीं देना। तो ऐड वगैरह आ सकते हैं, ध्यान रखें, तो ऐड पर आपको ध्यान नहीं देना है। ये दिखाई दे रहा है बटन सा, देखो ऊपर भी ऐड आ गया, उस पर भी आपको ये बीचों बीच में दिखाई दे रहा है क्लिक और टैप बटन एबव एक्टिवेट ब्लोअर, दिखाई दे रहा है ये पानी से निकलता हुआ, इस पर आपको क्लिक करना है। काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी पानी वगैरह कुछ भी भरा आपको स्पीकर में, ये बाहर निकल कर फेंक देगा। चलिए हम एक बार इसे क्लिक करते हैं। तो आपने देखा ऐसे आपको क्लिक करना है, इस पर क्लिक करोगे काफ़ी लाउड साउंड होगा, धूल मिट्टी डस्ट पानी वगैरह कुछ भी भरा होगा निकाल कर फेंक देगा। आपके स्पीकर पूरी तरह से क्लीन एंड साफ हो जाएंगे, प्रॉपर तरीके से आपके स्पीकर में से साउंड आने लगेगा। अब मैं एक चीज़ बता दूं, इस पर आप क्लिक करोगे साउंड होगा, इसी पर क्लिक करोगे साउंड ऑफ होगा, इस चीज़ का ध्यान रखें। ठीक है, देन आपको आना है बैक। अब आपका स्पीकर प्रॉब्लम 100% है, फिक्स हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करना, यहाँ पर पहली बार आए हो सब्सक्राइब करना, कोई सवाल आपका कमेंट कर सकते हो। थैंक यू सो मच की वीडियो में बस इतना ही।